A very good afternoon, kids. How are you all? I hope you all are fit, fine, and cheerful. So, kids, are you all ready to start your day with me? All right, kids. And you all know this is your EVS class. Okay, kids? This is your EVS class. So, are you all ready for your class? Perfect, kids. All right, so we'll start our class. Yes, kids, this is your EVS class, okay? So, you know what we did in our last EVS class? So, kids, humne apni last EVS class mein kya kiya tha? Humne apni last EVS class mein topic of myself kiya tha, right? Okay, we did a topic of myself. So, kids, myself means apne baare mein batana. Okay, kids, myself ka matlab kya hota hai? अपने बारे में बताना. When you give your introduction or when you tell about yourself, it means myself. Myself means अपने बारे में बताना या फिर अपना introduction देना. All right, kids. अच्छा, मैम ने last class में सबसे सबका introduction लिया था ना? मैम ने सबसे पूछा था, अच्छा सबको अपना introduction देना है, अपने बारे में बताना है. Like you have to tell your name. Whether you are a boy or girl, you have to tell your class, in which school you study, how old are you, where you live. ये सब आपको अपने बारे में बताना था ना kids? So आप सबने आई हो last class में अपना introduction दिया होगा. Okay. So ma'am को one by one है ना सारे kids अपना introduction देंगे. Okay. You have to tell 5 lines on myself. Okay kids? आपको कितनी lines बतानी है myself पे? 5 lines. Okay. अब नाउ लेट्स सी मैम को कौन आंसर करेगा क्विकली क्विकली. ओके, प्लीज रेज योर हैंड. हु इज गोइंग टू टेल मी? यस किड्स, यू हैव टू गिव योर इंट्रोडक्शन. यू हैव टू स्पीक 5 सेंटेंसेस ऑन योरसेल्फ. ओके, हु इज गोइंग टू आंसर? ईशानी चौहान, प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. मैम, माय नेम इज ईशानी चौहान. आई एम 6 इयर्स ओल्ड. आई लिव इन जयपुर. आई स्टडी इन प्रेप क्लास. आई स्टडी इन फर्स्ट क्लास. आई स्टडी इन किड प्राइड प्ले स्कूल. Very good. Wow. Lovely, Ishani. Yes, everyone. Please clap for Ishani. Ishani ne bahut acche se 5 sentences speak kiye na. Please clap for Ishani. Aapko sare bachche clapping karte hue dikhai dene chahiye. Okay? Very good, Ishani. Okay. Now, who else is going to give their introduction? Aur kaun batayega apna introduction? Please raise your hand. Yes. Who else is going to say 5 sentences on myself? Vyom, please unmute yourself. Afternoon, ma'am. Good afternoon, beta. Ma'am, I am a boy. I am 6 years old. I study in first class. I study in my school's name is this private school. Okay. And what is your My name is Romeo Persia. Wow, very good, Vyom. Yes, everyone. Please clap for Vyom. Sare bachche Vyom ke liye clapping karenge. Lovely. Very good. अच्छा मैम को और कौन बताएगा अपना इंट्रोडक्शन? प्लीज रेज योर हैंड. विहान शर्मा, अनम्यूट योरसेल्फ. गुड आफ्टरनून मैम. अ वेरी गुड आफ्टरनून विहान. प्लीज गिव मी योर इंट्रोडक्शन. विहान शर्मा. आई एम बॉय 5 इयर्स ओल्ड. Okay, you are 5 years old. All right. Okay, Vihan, in which school do you study?
Hi, study first class. Okay, and in which school do you study, Vihan? I study in Kids Pride. Very good, lovely, Vihan. Okay, kids, who else is going to give their introduction? Yes, ma'am, ko aur kaun dega apna introduction? Please raise your hand. Utkarsh, please unmute yourself. Good afternoon. Good afternoon, Utkarsh. Yes, Pita. Please, Utkarsh, speak loudly. Utkarsh, speak loudly. Mine. Yes. Play school. Achha, your school's name is Kids Pride Play School. I study in Kids Pride Play School. And? I study in first class. Very good. Very good. Yes, everyone. Clap for Utkarsh. Okay, now aur kaun ma'am ko apna introduction dega? Please raise your hand. Yes, who else is going to give? Navi Sharma, unmute yourself. Good afternoon, ma'am. Good morning, Navi. Please give me your introduction. Me. My name is Navi Sharma. I am 6 years old. I like play. Dance. Okay, Navi, in which school do you study? I study in first class. And in which school do you study? Kids Pride. Bitta, say the complete sentence. My school name is Kids Pride. Okay, very good, Navi. Lekin next time aapko try karna hai ki aap apne aap answers do, okay? Bitta, aapko apne aap introduction dena aana chahiye na. To ab aap apne aap try karna next time, okay, Navi? Okay, pass. All right. Acha, aur kaun ma'am ko answer karega? Yes, who else is going to answer me? Garvit Vijay, please unmute yourself. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Garvit. Please give me your introduction. Garvit Vijay. Yes. Yes, Garvit, how old are you? Yes, please tell me, how old are you? I am 6 years old. Okay, and in which school do you study? My school is Kids Pride School. Okay, and in which class do you read? First class. It's a say the complete sentence. I read in first class. First class. Very good. And in which city do you live? Yes. In which city do you live? Jaipur. Just say the complete sentence. I live in Jaipur City. I live in Jaipur City. Very good. Very nice. Okay, kids. अच्छा मैम को और कौन अपना इंट्रोडक्शन देगा लेट्स सी और कौन मैम को आंसर करना चाहता है ओके नाउ प्लीज रेज योर हैंड आरुष प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ यस आरुष अनम्यूट योरसेल्फ एंड बेटा प्लीज स्विच ऑन योर वीडियो
you. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Arush. Please give me your introduction. My name is Arush Joshi. Okay, Arush, are you a boy or a girl? Boy. In the complete sentence, I am a boy. I am a boy. Very good. Okay, Arush, how old are you? Six years. Bitcha, say the complete sentence. I live in Jaipur. And in which school do you study? Kids Price School. Bitcha, say the complete sentence. I study in. I study Kids Price School. Very good, Arush. Very nice. Yes, ma'am, कौन answer करेगा? Please raise your hand. सानवी, भावेक, गर्वित, please switch on your video, बेटा. Yes, who else is going to answer me? Advika Agarwal, please switch on your video and unmute yourself, Advika. Yes, Advika, unmute yourself. Bolo. Yes, Advika. Yes, Pita, give me your introduction. Advika, introduce yourself. Give your introduction. Bolo. Advika, please speak up. Bolo. Good afternoon. Good afternoon. Give me your introduction. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Bitta. Give me your introduction. Give your introduction. Ma'am, my name is Advika Agarwal. I am 5 years old. I study in prep class. No, first class. No, you are now in first class. And you live in? I live in Jaipur. And in which school are you? I study in Kids Pride School. Wow, lovely, Advika. Yes, everyone. My first name is. Yes. Very good. Okay. अच्छा मैम को और कौन आंसर करना चाहेगा अब ना प्लीज रेस योर हैंड हु इज गोइंग टू आंसर मी क्विकली यस और कौन आंसर करेगा मैम को सिमोनी अनम्यूट योरसेल्फ एक्सक्यूज मी मैम यस बेटा गुड मॉर्निंग मैम Good afternoon. Yes, Bitta, please give me your introduction. My name is Simoni Chaudhary. I am a girl. I am 5 years old. I study in first class. I live in Jaipur. Very good. Very nice. Yes, everyone. Please clap for Saloni. Yes, please clap for Simoni, everyone. Very good. Okay, beta, sabko clear hua. Hum apna introduction kaise dete hain? Hum apne aap ko introduce kaise karte hain? Okay, kids. So, abhi humne seekha na hame apna introduction kaise dena chahiye. Achha, kids. अब मैं आपको एक बात बताती हूँ आपको याद है जब मैंने आपको वो चैप्टर रीड कराया था अ फन सॉन्ग तो फिर मैंने आपको बताया था दैट मुझे क्या अच्छा लगता है करना अच्छा किस किस को याद है कि मैंने बताया मैम ने आपको बताया था कि मैम को क्या अच्छा लगता है करना ओके सो मैम को कौन आंसर करेगा किस किस को याद है प्लीज रेज योर हैंड यस किस किस को याद है मैम ने बताया था कि मैम को क्या अच्छा लगता है करना Vidisha, unmute yourself.
Yes, Vidisha, mute yourself. Yes, Vidisha, please unmute yourself. I'm reading and... Yes, reading and... Dancing. Very good. Ma'am ne bataya tha na aapko, mujhe kya achha lagta hai karna? That I like reading books and I like dancing. Yes. अच्छा सिर्फ विदिशा को याद था क्या जब मैम ने बताया था तो ओके किड्स अच्छा मैम ने तो आपको बताया था कि दैट आई लाइक रीडिंग बुक्स ओके मुझे बुक रीडिंग करना बहुत अच्छा लगता है एंड आई लाइक डांसिंग और मुझे डांस करना भी बहुत अच्छा लगता है अच्छा किड्स आपको पता है व्हाट आई डोंट लाइक मुझे क्या अच्छा नहीं लगता है आपको पता है मुझे क्या अच्छा नहीं लगता किड्स आपको पता है जब मेरी मम्मा दाल चावल बनाती है ना तो मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते आई डोंट लाइक ईटिंग दाल चावल ठीक है किड्स मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता दाल चावल खाना तो लेकिन मुझे डांस करना बहुत अच्छा लगता है और जब मम्मा मेरी राजमा चावल बनाती है ना तो वो तो मेरे फेवरेट है मुझे बहुत अच्छे लगते है राजमा चावल एंड किड्स आपको पता है और मुझे क्या अच्छा लगता है आई लाइक ईटिंग आइसक्रीम मुझे आइसक्रीम खाना बहुत अच्छा लगता है एंड यू नो किड्स वाटरमेलन तो मेरा फेवरेट फ्रूट है वाटरमेलन खाना तो मुझे बहुत अच्छा लगता है आपको अच्छा लगता है किड्स अच्छा किड्स यू नो दैट आई डोंट लाइक ईटिंग पियर मुझे पियर खाना तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है किड्स आपको अच्छा लगता है क्या अच्छा मैम तो कौन बताएगा कि आपको क्या अच्छा लगता है ओके आपको मैम को बताना है वन बाय वन व्हाट यू लाइक द मोस्ट ओके किड्स अच्छा मैम को कौन बताएगा व्हाट यू लाइक द मोस्ट प्लीज रेज योर हैंड यस प्रेशा भाटिया अनम्यूट योरसेल्फ मैम बोलो मैगी आई लाइक मैगी प्रेशा आपको मैगी खाना अच्छा लगता है अच्छा और किस किस को मैगी ईट करना अच्छा लगता है रेज योर हैंड और किस किस को मैगी अच्छा लगता है वाओ मतलब सारे बच्चों को मैगी बहुत अच्छी लगती है नाइस लेकिन आपको पता है ना मैगी जंक फूड होता है तो हमें डेली डेली नहीं खाना चाहिए ओके हमें वंस इन अ वीक खाना चाहिए वीक में एक बार हम जंक फूड खा सकते हैं ओके किड्स अच्छा और कौन बताएगा कि व्हाट यू डोंट लाइक ईटिंग आपको खाने में क्या नहीं अच्छा लगता ओके आपको मैम को बताना है व्हाट यू डोंट लाइक ओके नाउ हु इज गोइंग टू आंसर मेघांश यस मेघांश यू हैव टू टेल मी योर वन डिसलाइक आपको क्या खाने में अच्छा नहीं लगता ओके मेघांश प्लीज टेल मी बताओ ना आपको क्या नहीं अच्छा लगता है मेघांश आपको क्या पसंद नहीं है खाना आइसक्रीम अच्छा मेघांश को आइसक्रीम खाना पसंद नहीं है ओके लेकिन मेघांश खाता नहीं पर अच्छा लेकिन आपको पता है मेरी तो फेवरेट है आइसक्रीम आई लाइक ईटिंग आइसक्रीम लेकिन मेघांश को पसंद नहीं है ओके अच्छा मैम को और कौन बताएगा और किसको पसंद नहीं है खाने में क्या पसंद नहीं है आपको यस प्लीज टेल मी योर वन डिसलाइक आपको अपनी वन डिसलाइक बताना है ओके किड्स आपको ऐसा फूड आइटम मैम को बताना है जो आप डिसलाइक करते हो आपको खाने में अच्छा नहीं लगता है ठीक है श्रेयांशी अनम्यूट योरसेल्फ बोले पल्स मैम आई पल्स पिज्जा अच्छा श्रेयांशी यू डोंट लाइक ईटिंग पिज्जा नो मैम
वाओ ये तो बहुत अच्छी बात है, श्रियांशी को पिज्जा खाना अच्छा नहीं लगता है। वेरी गुड श्रियांशी, हमें जंक फूड खाना भी नहीं चाहिए। ओके अच्छा और ओके मैम ओके अच्छा और कौन मैम को आंसर करेगा? यू हैव टू नेम वन फूड आइटम दैट यू डोंट लाइक ईटिंग। ओके जो आपको खाने में अच्छा नहीं लगता है। साक्षी प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। Yes, Sakshi. Sakshi, ma'am, kya kare? Sakshi. So yes, Sakshi, you have to tell me one food item that you don't like. अच्छा आपको क्या अच्छा नहीं लगता? जल्दी से मैम को बता दो। मैम मुझे पिज़्ज़ा अच्छा लगता है। अच्छा पिज़्ज़ा, you like eating pizza, लेकिन आपको क्या अच्छा नहीं लगता है? आप वैसे पूछा वो अच्छा क्या नहीं लगता, सामने देख क्या अच्छा नहीं लगता। जल्दी जल्दी बता दो मैम को, fast fast. Burger. अच्छा मुझे बर्गर लगता। ओके साक्षी को बर्गर ईट करना अच्छा नहीं लगता। वेरी गुड साक्षी, हमें वैसे भी जंक फूड कम खाना चाहिए ना किड्स, कि हमें ज्यादा जंक फूड नहीं खाना चाहिए। अच्छा तो मतलब सारे बच्चों को अच्छे से समझ आ गया है कि मैम ने क्या पूछा अभी ना किड्स। सो लाइक्स क्या होते हैं? लाइक्स मींस हमें जो चीजें बहुत अच्छी लगती है, हमें खाने में क्या अच्छा लगता है, हमें प्ले करने में कौन सा गेम अच्छा लगता है, ओके किड्स, और हमें कौन सा टीवी शो सबसे ज्यादा पसंद है। तो लाइक्स क्या होते हैं? लाइक्स होती हैं हमारी पसंद। ओके जो चीजें हमें अच्छी लगती हैं उन्हें हम क्या करते हैं? लाइक करते हैं। ओके और जो चीजें हमें अच्छी नहीं लगती हैं, ओके द थिंग्स व्हिच वी डू नॉट लाइक, हम उन्हें क्या कर देते हैं? डिसलाइक कर देते हैं। क्या करते हैं हम उन्हें किड्स? डिसलाइक करते हैं। ओके तो जो थिंग्स हमें अच्छी लगती हैं, द थिंग्स व्हिच वी लाइक द मोस्ट, तो वो तो हमें बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जो चीजें हमें अच्छी नहीं लगती, द थिंग्स वी डिसलाइक, जो हमें पसंद नहीं है, वो हमें क्या होती है? वी डिसलाइक करते हैं हम उन थिंग्स को। ओके किड्स, सो आप सबको अच्छे से समझ में आया जिसे मैम ने आपको बताया? That I like reading books, I like dancing, and I like eating rajma chawal. Achha, ma'am, ko kya achha nahin lagta? The things I do not like is, I don't like eating rajma chawal. I don't like eating, sorry, rajma chawal to mujhe achhi lagte na kids, but I don't like eating dal chawal. And I don't like singing. मुझे singing करना अच्छा नहीं लगता। Okay kids, आपको अब मैम को one by one अपना one like बताना है and one dislike बताना है। Okay? आपको मैम को बताना है आपको क्या ज्यादा अच्छा लगता है, what you like the most, and you have to tell me what you do not like. Okay? आपको क्या अच्छा नहीं लगता है। Are you all ready kids? अब हम game play करें। Perfect. Okay? मैम अब आपसे क्वेश्चन करेंगी, व्हाट यू लाइक द मोस्ट एंड व्हाट यू डोंट लाइक द मोस्ट। ओके सो वन बाय वन सारे बच्चों को आंसर करना है, जल्दी जल्दी बताना है मैम को, ठीक है? लेट्स स्टार्ट। ओके हु इज गोइंग टू आंसर फर्स्ट? एडविका। यस एडविका, अनम्यूट योरसेल्फ। मुझे अच्छा लगता है खाने के लिए। इंग्लिश speak in English. I like ice cream. Wow. And what you don't like? I don't like pizza. Okay, very good. Okay kids, sabko advika ki tarah answer karna hai one by one, all right? You have to speak in English. Okay, now who else is going to answer? Kiana, please unmute yourself. Yes, Kiana. Ma'am, मुझे pizza बिल्कुल पसंद नहीं। Baby, you have to speak in English, okay? I don't like pizza. Okay, and what you like? I like to lady finger. Okay, you like lady finger. Very good. All right, kids. अच्छा और कौन मैम को आंसर करेगा? अच्छा आप तो अपना फेवरेट फूड बता रहे हो बस मैम को, आप ये तो बता ही नहीं रहे आपको कौन सा गेम अच्छा लगता है। ओके किड्स, आपको अपना गेम, अपनी हॉबी भी मैम को बतानी है। ओके हु एल्स इज गोइंग टू आंसर? चहक प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ।
Yes, Shahid. Unmute yourself. I like watching cartoons. I like watching cartoon. Okay, you like cartoon. Okay, what you don't like, Shahid? What you don't like? क्या अच्छा नहीं लगता क्या अच्छा नहीं लगता बर्गर खाना स्पीक इन इंग्लिश आई डोंट लाइक ईटिंग बर्गर बर्गर ईटिंग वेरी गुड चेक ओके और कौन मैम को आंसर करेगा आप फास्ट फास्ट अब किसकी टोन आएगी यस लेट मी सी हु एल्स इज गोइंग टू आंसर Yes, और कौन आंसर करेगा मैम को प्लीज रेज योर हैंड यस किड्स प्लीज रेज योर हैंड व्योम प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ यस व्योम मैम लाइक टू ईट बर्गर ओके एंड व्हाट यू डोंट लाइक I don't like to brinjal. Okay, you don't like brinjal? आपको brinjal अच्छा नहीं लगता? Okay, लेकिन बेटा आपको थोड़ा थोड़ा खाना चाहिए brinjal, okay? Brinjal is very good for your health. All right? Okay. Okay now, Rishika Agarwal, please unmute yourself. Yes, Rishika, unmute yourself. Yes, ma'am. Yes, Rishika. Now, please tell me, name one item that you like the most. Okay, आपको क्या अच्छा लगता है सबसे ज़्यादा? मैं मुझे dance करना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है. Okay, you like dancing just like me. Very good. Okay, now what you don't like? What you don't like, Rishika? आपको क्या अच्छा नहीं लगता? मैम ना मुझे मुझे ना आइसक्रीम खाना अच्छा नहीं लगता अच्छा आपको आइसक्रीम खाना अच्छा नहीं लगता ओके प्लीज स्पीक इन इंग्लिश आपको तो इंग्लिश में बोलना है ना से आई डोंट लाइक आइसक्रीम यस रिशिका से आफ्टर मी आई डोंट लाइक ईटिंग आइसक्रीम And don't like eating ice cream. Very good. Okay, kids. So, आप सबको अच्छे से clear हुआ? हम like क्या होता है? Like means हमारी पसंद. Okay, जो जो हमें अच्छा लगता है, हम उन्हें like करते हैं. और जो जो हमें पसंद नहीं आता, हम उन्हें क्या कर देते हैं? Dislike कर देते हैं. Okay, kids. Now, everyone, please take out this book, my best book. Yes, kids. Please take out my best book. Fast, सब जल्दी से take out करेंगे. Okay, now show me your books on the screen, everyone. Please show me your books. Very good, kids. Okay, now this is our EVS period, right? So please open page number 66. Yes, kids, open page number 66. Open page number 66, chapter number 1, about myself. Okay, kids, अब हम इस chapter की reading करेंगे. अभी आप सबने मैम को अपने बारे में बताया था ना? अभी आप सबने मैम को introduce किया था, सबने अपने बारे में बताया था. Very good, kids. So अब हम इस chapter को read करेंगे. All right? Okay. Is everyone? Shall we start? Put your finger here. About me. Okay, kids. About me. About me का क्या मतलब होता है? अपने बारे में बताना. Me means अपने बारे में बताना. Okay, kids. Me means मैं. और मेरे बारे में जब मैं बताऊंगी, मैं क्या use करूंगी? Me. So अभी kids यहाँ पे आपने अपना myself लिखा था ना copy में? सबने अपना myself लिखा था copy में? Very good. Okay, now we'll read. Hello, friends.
सो केज जब भी हम अपना इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं ओके तो हमें क्या बोलना होता है सबसे पहले अपने फ्रेंड्स को अपनी टीचर को हेलो बोलना होता है ओके अब जिसे भी अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं सबसे पहले आपको उन्हें ग्रीट करना होता है और आप कैसे ग्रीट करेंगे बाय सेइंग हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून ओके नाउ रीड द नेक्स्ट लाइन आई एम रिया अच्छा यहाँ पे कौन अपना इंट्रोडक्शन दे रहा है यहाँ पे तो रिया अपना इंट्रोडक्शन दे रही है ओके किड्स I am Riya, a 6-year-old girl. अच्छा मैम ने आपको बताया है ना Yes kids, you have to open page number 66. All right? So सबसे पहले आपको क्या करना होता है सबसे पहले आपको अपना नेम बताना होता है जैसे यहाँ पे रिया अपना नेम बता रही है ना I am Riya. तो यहाँ पे कौन अपना इंट्रोडक्शन दे रहा है Riya is giving her introduction. Okay kids? Now Riya is saying that I am 6-year-old girl. Riya हमें क्या बता रही है? That मैं 6 years की हूँ. और मैं क्या हूँ? मैं एक girl हूँ. तो आप भी मैम को बताते हैं ना whether you are a boy or a girl. Okay kids, now read the third line. I live in Delhi with my parents and my younger brother Ayan. Riya हमें बता रही है. मैं कहाँ रहती हूँ मैं दिल्ली में रहती हूँ रिया कहाँ रहती है अच्छा मैम को कौन बताएगा रिया कहाँ रहती है Yes, who is going to answer me? रिया कहाँ रहती है Where does Riya live? Bhavik, unmute yourself. Yes, Bhavik. Delhi. Very good. मतलब Bhavik मैम के साथ अच्छे से रीच कर रहे हैं Very nice, Bhavik. Yes, Riya lives in Delhi. Riya कहाँ रहती है Delhi में रहती है और आपको पता है कि Riya किसके साथ रहती है Riya Delhi में अपने parents के साथ रहती है जैसे हम रहते हैं ना अपने घर में अपने parents के साथ ऐसे Riya Delhi में अपने parents के साथ रहती है अच्छा parents के साथ कौन कौन रहता है Delhi में उसके साथ Riya का younger brother. Younger means छोटा रिया का छोटा भाई अच्छा रिया के छोटे भाई का क्या नेम है मैम को कौन बताएगा Yes, who is going to tell me the name of Riya's younger brother? रिया के younger brother का क्या नेम है who is going to answer? मनस्वी, unmute yourself. मैम मयंक. Very good, मनस्वी. रिया के younger brother का क्या नेम है अयान Yes. तो रिया दिल्ली में रहती है और किसके साथ रहती है अपने पेरेंट्स के साथ और यंगर ब्रदर अयान के साथ ओके किड्स नाउ रीड द नेक्स्ट लाइन अयान इज अ 3-year-old बॉय अच्छा अयान कितने इयर्स का है अच्छा मैम को कौन बताएगा अयान कितने इयर्स का है प्लीज रेज योर हैंड हु इज गोइंग टू आंसर हाउ ओल्ड इज अयान Bihan, please unmute yourself. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Bihan. Please tell me how old is Ayan? 3. Very good. Very nice, Ayan. Okay, Ayan, kitne years ka hai? Ayan is 3 years old. Boy. Okay, I also have a pet dog named Jimmy. आपको पता है किड्स यू नो किड्स रिया और अयान के पास एक पेट डॉग है उनके पास एक डॉग भी है घर पे और डॉग का क्या नेम है डॉग्स नेम इज जिमी डॉग का क्या नेम है किड्स जिमी ओके रिया और अयान के डॉग का नेम क्या है जिमी ऑलराइट आई स्टडी इन शिक्षा प्राइमरी स्कूल And kids, Riya और अयान कौन से स्कूल में पढ़ाई करते हैं शिक्षा प्राइमरी स्कूल में ओके जैसे हम कौन से स्कूल में पढ़ाई करते हैं किड्स प्राइमरी स्कूल जस्ट लाइक रिया एंड अयान स्टडी इन शिक्षा प्राइमरी स्कूल ओके किड्स नाउ हु इज गोइंग टू रीड द लास्ट लाइन अच्छा लास्ट लाइन कौन रीड करेगा रेज योर हैंड Who is going to read the last line?
Yeshna, unmute yourself. Yes, Yeshna, please read the last line. Bachcha, aapko page number 62. I am class 1. Very good. Riya aur Ayan, kaun si class mein? Sorry, Ayan, kaun si class mein? Kids, class 1 mein. All right. Ayan, kaun si class mein hai? Class 1 mein. Achha, aap kaun si class mein? Mujhe kaun batayega? Yes, who's going to answer? In which class do you study? Pratyush, unmute yourself. Yes, Pratyush. Yes, Pratyush, in which class do you study? अच्छा प्लीज ओपन पेज नंबर 66. आपने अभी तक ओपन ही नहीं किया क्या? ओके प्रत्युष, यू हैव टू टेल मी इन विच क्लास डू यू स्टडी. आप कौन सी क्लास में स्टडी करते हो? जल्दी से मैं आपको बता दूं. यस प्रत्युष. My class is studying. Yes, you study in first class, okay? And Ayan bhi kaun si class mein study karta hai? Just like us, first class mein, okay kids? So kids, sabne achche se ye chapter ki reading ki ma'am ke saath. Ab aapko ghar pe bhi page number 66 ki achche se reading karni hai, okay? Fir ma'am aapse next class mein questions put up karengi kids. All right? So kids, जब आपको मैम एक होमवर्क दे रही है, आपको होमवर्क है that you have to write 3 likes and 3 dislikes in your notebook. आपको अपनी EVS notebook में today's date write down करने के बाद 3 likes लिखने हैं और 3 dislikes लिखने हैं. Okay kids, likes क्या होती हैं? हमारी पसंद, जो चीजें हमें अच्छी लगती हैं वो क्या होती हैं? हमारी likes. और जो हमें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती वो क्या होती है? हमारी dislikes. So kids, you have to write down 3 likes and 3 dislikes in your EVS notebook. This is your today's homework. Okay kids, so सारे बच्चों को अपना homework अच्छे से clear हो गया. What you have to do? You have to write down 3 likes and 3 dislikes in your EVS notebook. और सारे बच्चे working कैसे करेंगे? बहुत अच्छे से वर्किंग करेंगे इन अ वेरी ब्यूटीफुल हैंडराइटिंग. ऑलराइट किड्स, आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करनी है. अब आपकी नेक्स्ट क्लास कब होगी? राइट आफ्टर 20 मिनट्स. ओके किड्स, अब हम 1 o'clock अपनी इंग्लिश क्लास के लिए मिलेंगे. ऑलराइट, सो टिल देन टेक केयर, बाय बाय, स्टे सेफ.